Welcome young ones, I am your English trainer Pooja. Today I'll welcome you to my class. Today we will read chapter number 24 of our book, that is Grammar Glitter Odyssey of Grade 5 by Brain Root, and it's a product of Amit Publishing House. So today we will read chapter number 24, that is capital letter and punctuation. You all know in the starting only and in the chapter these sentences we have read that all the sentences we will start from capital letter only and the full stop is there in the end. Like this we have also studied that exclamation mark will be there with many words. So here in this chapter we will read that where we have to put the exclamation mark, where we have to put the punctuation, and in from where and in which word we have to start with a capital letter. Let's start. Retreat. We have learned that the sentence always begins with a capital letter and ends with a full stop and a question mark or an exclamation mark, same as I told you. Capital letters at the beginning of the sentence and the begin to proper noun, किसी proper noun को किसी name को particularly शुरू कर रहे हैं तो क्या आ जाएगा, capital letter से start करेंगे. किसी sentence को शुरू कर रहे हैं capital letter से start करेंगे. Example, Jack and Jill both are the proper noun, so we have start the word with the capital. Look at the dog over there. So L we have start with the capital letter because this is the starting of the sentence, friends. Days of the week, months of the year are capitalized. आप जनवरी फरवरी लिख रहे हैं, संडे मंडे लिख रहे हैं, आप कैसे लिखेंगे उनका फर्स्ट लेटर, आपको कैपिटल ही रखना है. Names of the roads, cities, आप roads का नाम लिख रहे हैं, cities का नाम लिख रहे हैं, countries का नाम लिख रहे हैं, capital letter में ही होगा friends. Continent, ocean, seas, all the things will be in capital letter. Start with the capital letter only. We capitalize the most important names of the books, films and newspaper. Raja Hindustani, the Hindustan Times, the Times of India, Indian Express, the Indian Express. So the first letter should be capitalized. We read this thing before also. The name of the national holidays, Diwali, Dashera, Eid, Holi, all the national holidays, the name will be start from capital letter only. And with the pronoun, I is always capitalized. जो pronoun होता है ना I, वो कैसा होता है, वो भी capitalized ही होता है, आप उसको small नहीं कर सकते हैं. And punctuation mark, I will arrive at 8 p.m. tomorrow. I will arrive at 8 p.m. tomorrow. And कहाँ होगा, punctuation mark full stop से होगा. Please sit down, आपने क्या कहा, please sit down. Statements and imperative sentences end in full stop. कोई statement है, कोई imperative sentence है, आप full stop से ही end करेंगे उसको. Can you help me with my homework? Question है अगर तो question mark आएगा. Sentence that ask question end with a question mark. Wow, that's good result. क्या है, emotion है, अभी पढ़ा, the sentences convey the emotion of the speaker and with the exclamation mark. Sentence that convey emotion, happiness, joy, surprise, the shock end in an exclamation mark. So the full stop, the question mark and the exclamation mark are used to end sentences. Hence they are called and punctuation mark. क्या बोलेंगे, दोबारा पढ़ लेते हैं एक बार. जो फुल स्टॉप है, क्वेश्चन मार्क है और एक्सक्लेमेशन मार्क है, वो हमेशा सेंटेंस को एंड करने में लगते हैं, तो इन्हें बोला जाता है एंड पंचुएशन मार्क्स. टू सेपरेट वर्ड्स इन अ सेंटेंस एंड बिटवीन टू और मोर वर्ड्स इन अ सीरीज. एग्जाम्पल, आई हैव अ कैट, मेरे पास एक बिल्ली है. अ डॉग, पैरेट एज मैच एज माई पेट्स. यहाँ पे क्या बात हो रही है, यहाँ पे डॉग, तो कुछ वर्ड्स को हम सेपरेट कर रहे हैं. हम ऐसे नहीं बोल सकते आई हैव अ कैट, डॉग एंड अ माउस एंड मंकी. नो, वी हैव टू सेपरेट दीज वर्ड्स. सो हियर वी विल यूज कॉमा. शी इज टॉल, फेयर, ब्यूटिफुल. तो हमें टॉल, फेयर और ब्यूटिफुल के बीच में कॉमा लगाना ही पड़ेगा. सो टू सेपरेट दीज वर्ड्स हमें क्या करना पड़ेगा, हमें कॉमा लगाना पड़ता है.
सो टू सेपरेट अ क्वेश्चन टैग फ्रॉम द रेस्ट ऑफ द सेंटेंस. और क्वेश्चन टैग को जब हम क्या करते हैं, क्वेश्चन टैग हमने पढ़ा था ना, aren't we, isn't he, aren't they, तो क्या hasn't they, haven't they, तो क्या थे, क्वेश्चन टैग थे. तो जब हम क्वेश्चन टैग को भी सेंटेंस से हटाकर लिखना चाहते हैं, वी हैव टू यूज कॉमा देयर. तो क्या क्या याद रखेंगे, सेंटेंस कैपिटल से शुरू होगा, एंड होगा कहाँ पे, फुल स्टॉप एक्सक्लेमेशन मार्क पे एंड होगा, या फिर कहाँ ऐड होगा, क्वेश्चन मार्क पे ऐड होगा. कॉमा कहाँ लगेगा, जब आप वर्ड्स को क्या करना चाहते हैं, सेपरेट करना चाहते हैं, तो वहाँ कॉमा लगेगा. सो या फिर क्वेश्चन टैग को सेंटेंस से अलग करेंगे तो कॉमा लगेगा. टास्क, पुट द कैपिटल लेटर्स वेयर नेसेसरी. दिस एक्सरसाइज वी विल सॉल्व लेटर ऑन. फर्स्ट वी विल कम टू आवर नेक्स्ट एक्सरसाइज, रीट्रेक्ट. नाउ रीड दीज सेंटेंसेस. सुधा आस्क्ड, विल यू कम टू द पार्टी. सुधा ने मुझसे पूछा, क्या तुम पार्टी में आओगी. शिल्पी सेड, माई अंकल इज कमिंग फ्रॉम लंडन. शिल्पी ने कहा कि मेरे अंकल लंडन से आ रहे हैं. दीज सेंटेंसेज टेल अस व्हाट द स्पीकर एक्चुअली सेड. हमें इनसे क्या पता चल रहा है, कोई सेंटेंसेज से कि स्पीकर ने क्या कहा. तो यहाँ पे क्या हो रहा है, टू सेपरेट द वर्ड्स स्पोकन बाय द स्पीकर फ्रॉम द वर्ड्स दैट आर एक्चुअली स्पोकन. पुट वी पुट अ कॉमा बिफोर द स्पीच स्टार्ट. तो हमने कॉमा लगा दिया बिफोर द स्पीच स्टार्ट. इफ ऑफ्टन वर्ड स्पोकन बाय द स्पीकर कम फर्स्ट एंड देन इन्फॉर्मेशन अबाउट द स्पीकर. तो पहले तो जो कहा, तो पहले तो इन्फॉर्मेशन आ जाती है किसने कहा और क्या कहा, वो आ जाता है. आई एम नॉट फीलिंग वेल, सैड बैड. तो कभी कभी कि क्या कहा और किसने कहा, वो बाद में आता है. सो इफ द स्पीच ends in a question mark or exclamation mark, then we do not put a comma after the speech end. तो अगर ऐसा हो रहा है तो फिर हम comma नहीं लगाएंगे. Will you come to the party? Asked Sudha. I am not coming, said Madhav. Sudha ने पूछा, क्या तुम party में आओगे. Madhav ने कहा नहीं. आ जाते हैं हमारे task पे. Rewrite these sentences by adding inverted commas. श्रुति एक्सक्लेम्ड, ओ नो आई हैव लॉस्ट माई न्यू पेन. यहाँ पे क्या हो रहा है, सुधीन ने कहा, श्रुति ने क्या कहा और क्या कहा. तो दोनों को सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, कॉमा लगा के अलग करेंगे और फिर जो श्रुति ने कहा उसको हम इन्वर्टेड कॉमास में करेंगे. ओ नो आई हैव लॉस्ट माई पेन. माया सेड, प्लीज वॉश योर हैंड्स बिफोर ईटिंग. माया सेड, तो माया ने जो कहा सबसे पहले उसको, जो उसने कहा प्लीज वॉश योर हैंड, उसको अलग करेंगे कॉमा लगा के और जो स्टेटमेंट उसने कही उसे हम इन्वर्टेड कॉमास के बीच में लाएंगे. क्योंकि ये स्टेटमेंट है. बेन सेड, मदर वॉट आर यू डूइंग. बेन ने कहा और क्या कहा, मदर वॉट आर यू डूइंग, इसको इन्वर्टेड कॉमास में लाएंगे. रोहित आस्क्ड, रोहित ने पूछा, क्या पूछा, डू यू स्टडी इन क्लास 5. और यहाँ पे क्या आ जाएगा, फुल स्टॉप आ जाएगा सबके पीछे. सो दिस लाइक दिस हमको इसको पूरा करना है. रेस्ट आई विल लीव फॉर यू 5, 6 and 7. पंचुएट दीज सेंटेंसेस, हमें पंचुएशन लगानी है इन सेंटेंसेस में. शी इज ऑलवेज ऑन टाइम, तो यहाँ पे क्या गलत है. सबसे पहले तो यहाँ पे एस कैपिटल आएगा, आपका एस क्या आएगा, कैपिटल आएगा, एंड फुल स्टॉप लगा देंगे. तो यहाँ पे शी आ जाएगा, एस एच ई, शी इज ऑलवेज ऑन टाइम. आई कैन हियर, मैंने बताया था आई शुड बी ऑलवेज कैपिटलाइज्ड, आई यहाँ पे कैपिटल में आ जाएगा. आई कैन हियर द फोन रिंग, कांट यू, और क्या करना है, कॉमा लगा के क्वेश्चन टैग को अलग कर देना है और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क आ जाएगा. James, my neighbor, is a doctor. J है, proper noun है, इसे capital में लेंगे. Neighbor is a doctor, नाम है, D आ जाएगा capital noun में. यहाँ पे dot लग जाएगा, question आपका full stop लग जाएगा, sorry. The word is a stage. तो सबसे पहले तो start हो जाएगा, कैसे capital से start होगा friends. Is a stage, play your role well, यहाँ पे full stop आ जाएगा. So like this you have to solve. So the next I will also solve for you. The hermit name है तो H capital है. Wished may you live long. ये क्या, वो क्या wish करा है इसने, may you live long. यहाँ पे full stop आ जाएगा. So like this आप इसको solve करिए, देखिए कहाँ पे आता है. एक exercise हमने leave करा है, इसको आप करेंगे. This is very simple. मैंने आपको rules बताए हैं कहाँ पे आपको capital letter लगाना है, कहाँ आपको punctuation लगानी है.
डू दिस पार्ट एज एन होमवर्क. ओके, सो आई होप आपको समझ आया होगा ये चैप्टर. सो अगर आपको समझ आया है, आप इसको रिवाइज करिए, एक बार रीड करिए. सो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.